Today, we have an experienced IT professional offering support in the areas of IT training, system administration, networking, and global infrastructure management. We have with us founder of Piyush Academy, Mr. Piyush. Piyush Academy is a virtual academy and they offer training in the area of AWS, data science, data engineering, full stack development, and various other programs. With more than 10 years of industry experience, they have conducted trainings for 5,000 plus professionals in the last 2 years throughout the world, and counting is increasing. Thank you so much, Piyush, for joining in. Thank you. So let's hear it from the founder himself. Ki unko kya kehna hai Piyush Academy ke bare mein, kya unke challenges rahe, how he has achieved so much. So let's hear it from the founder himself. So Piyush, what made you start this academy, and kya isme special or different hai other academies se? First of all, thank you for inviting me, Shital. So hum logon ne Piyush Academy jab socha shuru karne ke liye, initially jo major issues the, definitely hum logon ne like COVID ka samay ye shuru kiya. Us samay sab log ghar se kaam kar rahe the. As like throughout the world was, you know, in the house basically. So training ka ek opportunity logo ko mil rahi thi, log upskill karna chahte the, logo ko malum nahi tha ki after like COVID, which technologies are going to be, you know, upcoming security issues the, bahut sare aise, aur COVID ke just pehle cloud technology boom par tha. तो हम लोग ये आप ऐसा बोल सकते हो कि लास्ट 5-6 इयर्स में क्लाउड टेक्नोलॉजी मार्केट में आई है और पूरा का पूरा आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर क्लाउड के तरफ अभी माइग्रेट हो रहा है. सो ये एक रिवोल्यूशन टाइम है राइट नाउ इन टर्म्स ऑफ द आईटी इंफ्रा. सो हम लोगों ने यही सोचा कि दिस इज द बेस्ट टाइम. वी वर वर्किंग ऑन द क्लाउड टेक्नोलॉजी फॉर लाइक लास्ट ऑलमोस्ट यू नो 5-6 इयर्स. So why don't we, you know, go ahead and, you know, train people in this particular, you know, new technology. Aur mujhe kuch certifications karne ka jyada hi shauk hai. My last 4-5 years mein maine bahut sare certifications kiye. So I thought this is what the skill set. So why don't we go ahead and start that. Aur nayi technology thi, logo ko acha laga. Padhane ka ek tarika, mera background thoda training ka raha hai shuru se. So mujhe acha lagta hai logo ko train karna. और माइक्रोसॉफ्ट ने थोड़ा सपोर्ट किया. सो मैं माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड ट्रेनर अपने आप को सर्टिफाइड किया एंड देन वी स्टार्टेड दिस. वाओ ग्रेट. जैसे हम सबने अभी जाना कि क्या इसका बैकग्राउंड रहा कोविड के टाइम पर, बट पीयूष मैंने देखा है कि आपका चाइल्डहुड वाज नॉट सो इजी एंड यू हैव फेस्ड आपके बहुत सारे रफ डेज रहे हैं आपकी लाइफ में. तो क्या माइंडसेट रहा है आपका जब कुछ स्ट्रगल्स वो चैलेंजेस आप फेस कर रहे थे? देखिए चैलेंजेस एज सच नहीं बोलूंगा, लेकिन फिर भी लाइक ये एक नॉर्मल चाइल्डहुड यू नो ये रहता है. और डेफिनेटली सबके चाइल्डहुड बहुत ही स्पेशल रहते हैं, मेरा भी कुछ ज़्यादा ही स्पेशल था. डेफिनेटली थोड़ा स्ट्रैमरिंग का मुझे बहुत ज़्यादा इश्यू था एंड नॉट ओनली मी, इनफैक्ट यू नो लाइक In a family, if a child is, you know, facing certain issues like that, or generally aap dekho ki jahan se main aata hu basically Jharkhand, Bihar and all these places, bachcho ko thoda zyada hi stammer, matlab bola jata hai ki yaar ye abhi aap bade ho ke kya banne wale ho. To wahan par mostly mere parents hamesha thoda dukhi rehte the ki main thoda zyada hi stammer karta hu. तो स्टैमरिंग एक बहुत बड़ा, एंड लेट मी टेल यू साइंटिफिकली देयर इज नो परमानेंट सॉल्यूशन ऑफ स्टैमरिंग. सो चीजें लाइक स्टेबल नहीं थी डेफिनेटली. हम लोग दिन रात कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ढूंढते थे, मेरे पूरे फैमिली वाले ढूंढते थे, फैमिली मेंबर्स बहुत मेरे लाइक जैसे बड़े पापा हुए या फिर और भी फैमिली, बहुत बड़ी फैमिली है हमारी, तो सब लोग कुछ ना कुछ सोल्यूशन लेके आते थे, बट कभी इसका सोल्यूशन नहीं मिला. डेफिनेटली व्हेन आई मूव टू पुणे फॉर माय ग्रेजुएशन, दैट टाइम आई लाइक यू नो केम टू नो सर्टेन थिंग्स एंड स्टार्ट यू नो बेसिकली स्पीच थेरेपी काइंड ऑफ थिंग, जहाँ पर हम लोग को थोड़ा मुझे कॉन्फिडेंस आया
और डेफिनेटली जब जो चीज़ होना होता है जिस समय उसी समय होता है। तो मैंने फर्स्ट जॉब जब ज्वाइन किया तो मुझे बहुत अच्छे ट्रेनर मिले जिन्होंने मुझे बताया कि थोड़ा प्रेशर डाला और मुझे बताया कि किस तरह से मैं स्टैम्पिंग पर या इम्प्रूव कर सकता हूँ एंड ऑल। एंड देन लाइक यू नो दैट पर्टिकुलर मंथ व्हेन आई एक्चुअली ज्वाइन वन ऑफ द कंपनीज, वो पूरा मंथ मैंने उस चीज को प्रैक्टिस किया बहुत ज्यादा और मेंटली अपने आप को प्रिपेयर किया। सो नाउ आई एम यू नो यू कैन सी लाइक हाउ फ्लुएंटली आई एम टॉकिंग। सो इतना इजी नहीं था डेफिनेटली। एब्सोल्युटली मींस जब आपके पास एक स्टैमरिंग का इशू था उसके बाद आप एक ट्रेनर बने तो वो खुद डेफिनेटली कैन इमेजिन कि कितना चैलेंज और कितना एक्साइटिंग रही होगी वो जर्नी। बट जैसे हम स्टार्ट करते हैं हर किसी के लाइफ में कोई ना कोई होता है जो दोज़ हु लाइक पुश यू फॉरवर्ड। सो हु वाज द वन इन योर लाइफ हु गेव यू द स्पार्क ऑफ स्टार्टिंग दिस एकेडमी? यस, व्हेन आई थॉट ऑफ फर्स्ट टाइम लाइक यू नो दैट नाउ आई विल लीव द जॉब, इट्स लाइक यू नो इफ यू आर वर्किंग इन एन आईटी कंपनी एंड इट इज यू नो योर परमानेंट जॉब, यू आर देयर फॉर लास्ट 18 इयर्स एंड when you thought of कि नहीं अब ये टाइम हो गया है अब मुझे अपना एक अलग कुछ बिजनेस शुरू करना है जिसमें मैं शायद लाइक वो फेल भी हो सकता है डेफिनेटली, तो उस समय बहुत बड़ा चैलेंज था। मैंने घर पर डेफिनेटली नहीं बताया था, मेरे फैमिली वाले अपार्ट फ्रॉम माई वाइफ यू नो नो वन वॉज अवेयर ऑफ अबाउट दैट। फिर डेफिनेटली माई वाइफ ऑलवेज सपोर्ट्स मी फॉर दिस, शी इज लाइक यू नो लाइक अ पिलर फॉर मी टुडे ऑल्सो। लाइक इट्स नॉट ओनली पीयूष हु इज टीचिंग, इट्स बेसिकली इन द बैकग्राउंड देर इज समवन यू नो पुशिंग यू। सो डेफिनेटली माई वाइफ इज ऑलवेज देयर फॉर मी एंड डेफिनेटली बचपन से मेरे मॉम डैड भी हैं, उनके बगैर कुछ हो नहीं सकता है, सीधी सी बात है। बट वही है, वो लोग थोड़ा सा प्रेशर में आ जाते हैं जब आप इस तरह के बोल्ड डिसीजन लेते हो तो। सो डेफिनेटली लाइक यू नो अपार्ट फ्रॉम माई वाइफ लाइक माई मॉम इज ऑलवेज सपोर्टिव। मैंने उनको एक महीने बाद बताया जब अपनी थोड़ी अकेडमी चल गई, हम लोगों ने कुछ कॉर्पोरेट डील्स ट्रैक किया और फिर चीजें स्टेबल हो गईं तो डेफिनेटली सबने फिर सपोर्ट किया। स्पेशली बिजनेस है तो पेरेंट्स को रहता है कि बिजनेस बहुत ही रिस्क टेकिंग है, नहीं हो पाएगा, एक अच्छी जॉब है, तो स्टेबल लाइफ में चलते हैं। करेक्ट, एब्सोल्युटली ठीक है। बट जैसे हमने जाना आपकी जर्नी कैसी रही बचपन से लेके एंड आपकी वाइफ आपको काफी सपोर्ट कर रही थी, बट क्या एक ऐसा मोमेंट था वेयर यू रियलाइज्ड कि यस कि दिस इज व्हाट आई वांट टू डू इन माय लाइफ एंड मैं टीचिंग में बहुत अच्छा हूँ, और व्हाट आर द स्टेप्स दैट यू टुक टू मेक द स्टूडेंट्स लाइफ बेटर बाय टीचिंग? या सो व्हेन आई एक्चुअली यू नो परसुइंग माय ग्रेजुएशन, उस समय मुझे एक आप ऐसा बोल सकते हो कि कुछ पॉकेट मनी के लिए कुछ पैसे कमाने थे। सो आई वेंट टू मल्टीपल इंस्टीट्यूट्स एंड ऑल कि अरे मैं C++ बहुत अच्छा जानता हूँ। उन दिनों C++ बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेजेस हुआ करता था, तो हम लोगों ने मैं कुछ इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाना शुरू किया। मैं जस्ट कुछ ही लाइक 3-4 घंटे ही पढ़ाता था। सो दैट टाइम आई वॉज टीचिंग नॉट ओनली फॉर मनी हाउएवर to you know improve my like you can say speaking you know skills and all, because I knew that ye mujhe kabhi na kabhi karna padega. Aap corporate mein ho to aapko it doesn't matter how skilled you are, if you're not able to express yourself us knowledge ka kuch nahi hai, seedhi si baat hai. To aapko batana padega ki aapko knowledge hai. तो उस चीज़ को मैं इम्प्रूव करने के लिए मैं लोगों को पढ़ाता था, मैं अपने कम्युनिकेशन स्किल्स, और चूंकि मैं एक हिंदी मीडियम स्कूल से आया हूँ तो मुझे पुणे में इंग्लिश का बहुत प्रॉब्लम होता था शुरू में। आज मैं पूरे दुनिया में पढ़ा रहा हूँ, वो दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी, बट डेफिनेटली उस समय ये चीज़ें भी थोड़े इश्यूज थे, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाना था, तो मैंने ये सोचा कि ये करना। तो मैं जब पढ़ा रहा था वो उस समय कुछ ऐसा ये नहीं था कि करियर बनाना है एज सच, बट वो फिर अचानक से मतलब होता गया और लोगों को अच्छा लगने लगा। फिर मैं कॉर्पोरेट लाइफ जब मतलब आया तो वहां पर भी मुझे लोगों ने मैं शुरू में मुझे सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट बनाया गया,
प्रमोशन के बाद फिर मेरे सीनियर्स मुझे बोले यार तू बोलता बहुत अच्छा है, तो एक काम कर अपना ऑपरेशंस जो हमारे होते हैं उसके बारे में कम से कम नए बंदों को बता, सो यू विल बी लाइक यू नो दे विल इजी टू अंडरस्टैंड योर एग्जांपल्स, आप जो स्टोरी टेलिंग स्किल है वो आपका बहुत अच्छा है, तो वो शायद आप अच्छी तरह से आप टेक्नोलॉजी को सामने वाले के सामने रख सकते हो. देन आई स्पेंड ऑलमोस्ट फोर फाइव ईयर्स जहाँ मैं इंडक्शन बैचेस लेता था कॉरपोरेट में भी अपार्ट फ्रॉम माई नॉर्मल, तो एक्स्ट्रा टाइम में देख के थोड़ा और मुझे मजा आने लगा, बेसिकली आई स्टार्टेड इंजॉइंग. तो फिर मैंने जब लास्ट कंपनी मेरी थी तो वहाँ पर मुझे ऐसा लगा कि यार अब करना है, अगर एंटरप्रेन्योरशिप में जाना है और उधर ऐसे करना है तो डेफिनेटली दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट थिंग. शायद मुझ में वो चीज़ें हैं कि मैं स्टोरी टेलिंग बहुत अच्छा कर सकता हूँ, लोगों को बता सकता हूँ टेक्नोलॉजी को ईजी तरीके से. एंड देन आई थॉट ऑफ नो दिस इज़ द राइट थिंग, एंड डेफिनेटली गैप बहुत ज़्यादा है. आज के डेट में मैं आपको बताता हूँ, मैं बेसिकली जहाँ से आता हूँ झारखंड में, वहाँ पर बहुत बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ हैं, बट द प्रॉब्लम इज़ दैट जो एकेडमिक का जो स्तर है वो अभी भी बहुत उतना अप टू द मार्क नहीं है. देर इज़ अ लाइक यू नो लॉट्स ऑफ गैप. वी आर टॉकिंग विद यू नो यूनिवर्सिटीज़ ऑल्सो इन दीज डेज बिकॉज हम लोग कॉर्पोरेट में बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो यूनिवर्सिटीज़ के साथ हम लोग थोड़ा काम करना शुरू किए हैं और मुझे लगता है कि उससे लोगों को फ़ायदा होगा. और नई नई जो टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, हमारे जो पार्टनर्स हैं आप अमेजोन को ले लो या माइक्रोसॉफ्ट को ले लो, वो लोग भी हम लोग को बहुत हेल्प कर रहे हैं उस चीज़ को लाने के लिए. और इससे ओवरऑल एक आप बोल सकते हो सोसाइटी में चीज़ें चेंज होंगी, बिकॉज आज के डेट में आप एग्रीकल्चर ले लो या फिर रिटेल ले लो या फिर आप बेसिकली एजुकेशन ले लो, हर जगह बैकबोन टेक्नोलॉजी आ रहा है. हेल्थ केयर ले लो, सो आप इट डजंट मैटर लाइक यू नो यू आर अ डॉक्टर और यू आर सीए और यू आर लाइक यू नो नॉर्मल फार्मर, यू हैव टू लर्न लिटिल बिट ऑफ टेक्नोलॉजी. मैं आपको बता दूं, एग्जांपल मैं देता हूँ, लास्ट जिस कंपनी में काम कर रहा था, नाम नहीं लेना चाहता हूँ मैं, लेकिन उस कंपनी में 10% MBBS डॉक्टर्स काम कर रहे थे. दैट इज अ प्योर IT हेल्थ केयर कंपनी. So it means that आज आपको अगर टेक्नोलॉजी आता है तो आप कुछ भी कर सकते हो, बैकबोन टेक्नोलॉजी है, सो यू नीड टू लर्न दैट सारा कुछ. सो डेफिनेटली तो मैं यही बोलना चाहूँगा कि जो एजुकेशन सिस्टम है उस पर अगर हम लोग थोड़ा सा बेसिकली जिस तरह से हम लोगों ने इनिशिएटिव लिया है और लोग हम लोगों को सपोर्ट भी कर रहे हैं, थोड़ा एटलीस्ट लाइक ग्रेजुएशन लेवल पर किसी भी स्ट्रीम में आप पढ़ाई कर रहे हो, इट डजंट मैटर, यू नीड टू लर्न लिटिल बिट ऑफ टेक्नोलॉजी. बिकॉज आई डोंट नो कि अभी इस एज में तो स्पेशली इस एरा में टेक्नोलॉजी सबसे इम्पोर्टेंट है, चाहे हम गवर्नमेंट स्कीम्स को देख ले, गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स को देख ले, टेक्नोलॉजी सीखना और समझना आई एग्री समवेयर कहीं ना कहीं वो मुश्किल है, बट एज यू सेड कि स्टोरी टेलिंग से वो चीजें काफी आसान हो जाती है, समझ आता है, वो एक पूरी स्टोरी की तरह समझ सकते हैं कि अच्छा इसके बाद ऐसा होगा, नेक्स्ट होगा. तो इस बेसिस पे फ्यूचर अकेडमी हमें क्या क्या कोर्सेज ऑफर कर रहा है, कि किस तरह से स्टूडेंट्स को हेल्प कर रहे हैं? सो देखिए, हम लोग अभी स्पेसिफिकली जो क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज हैं और नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजीज हैं उसी में हम लोग कॉन्सेंट्रेट करते हैं. मोस्टली हम लोग कोशिश ये करते हैं, जैसे मैं आपने डेफिनेटली पहले भी पढ़ा है, मेरे बारे में सुना होगा कि मैं एक माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड ट्रेनर हूँ. इसके अलावा हमारी टीम में अमेजोन सर्टिफाइड इंस्ट्रक्टर्स हैं, और उसके अलावा हम जैसे कुछ नेटवर्किंग कंपनीज लाइक पालो ऑल्टो, सिस्को, वहाँ के सर्टिफाइड इंस्ट्रक्टर्स हैं. तो ये जो नई टेक्नोलॉजी अभी आ रही है और या फिर आ चुकी है और जिस पर काम हो रहा है, हम लोगों को ऐसे ट्रेनर्स मार्केट को ऐसे ट्रेनर्स की जरूरत है जो कि इस टेक्नोलॉजी के बारे में ना केवल जानते हैं, हाउएवर दे आर एक्चुअली इन्वॉल्व इन द इंडस्ट्री एज वेल एज इनोवेशन प्रोसेस में जो इन्वॉल्व है. तो हमारा ये एक USP है कि हमारे जितने ट्रेनर्स हैं उनको ऑन एन एवरेज आप बोल सकते हो 9 ईयर्स का एक्सपीरियंस है. एंड जैसे मैं क्रिटिकल टेक्नोलॉजी जब बोल रहा हूँ तो डेफिनेटली द फर्स्ट वन इज द क्लाउड टेक्नोलॉजी, इस पर हम लोग बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं. मैक्रोडेट अज्योर आर्किटेक्ट एक्सपर्ट हूँ, हम लोगों ने टाइम बिताया है इंडस्ट्री में इस लेवल पे काम करने में. इसके अलावा हम लोग डेवॉप्स
डेवॉप्स एक ऐसा चीज है जहां पर जो आप आज के डेट में मल्टीपल सॉफ्टवेयर्स या वेबसाइट्स या वेब एप्लीकेशंस देख रहे हो, जैसे सिंपल एग्जांपल, आज आप आईटीआर फाइल करते हो या जीएसटी फाइल करते हो, तो वहां पर जो एप्लीकेशंस बनती हैं वो डेवॉप्स के यूज से बनती हैं। इसके अलावा और भी लाइक जो आप टेलीकॉम में इतना रेवोल्यूशन देख रहे हो, तो उसमें डेफिनेटली ये सारी चीजों के पीछे जो बेसिकली ऑटोमेशन सेक्शंस हैं वो सब हम लोग पढ़ाते हैं, जिसको नेटवर्क ऑटोमेशन हम लोग बोलते हैं। इसके अलावा आप साइबर सिक्योरिटी के एरिया में हम लोग बहुत काम कर रहे हैं, वहाँ सिक्योरिटी रिलेटेड चीजें हम लोग पढ़ा रहे हैं। तो बेसिकली और अगेन नॉट यू नो वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टेक्नोलॉजी दैट इज डेटा साइंस। डेटा, दिस इज द एरा ऑफ डेटा। तो अगर हम लोग उस डेटा को समझ लें और उस डेटा का सही इस्तेमाल करना जान लें, तो डेफिनेटली लाइक हमारी जो बिजनेस डिसीजंस हैं, स्ट्रैटेजीज हैं, या फिर कंप्लीट गवर्नमेंट डिसीजंस हैं, वो पूरा का पूरा डेटा ड्रिवन हो जाएगा। और उस चीज को भी कैसे करते हैं वो हम लोग डेटा साइंस पे पढ़ाते हैं। तो मेनली मैं जस्ट ब्रीफली बता दूं, हम लोग क्लाउड कंप्यूटिंग पढ़ा रहे हैं, हम लोग डेवॉप्स पढ़ा रहे हैं अभी, डेटा साइंस पढ़ा रहे हैं, और नेटवर्क ऑटोमेशन एंड सिक्योरिटी, इस एरिया में बेसिकली हम काम कर रहे हैं। गौर, ठीक है। तो जैसे आपने बताया कि आप झारखंड बिहार बेस्ड हैं, तो बाकी स्टूडेंट्स किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं? आपके ऑनलाइन प्रोग्राम्स होते हैं या फिर आप सिटी वाइज फिजिकल सेशंस करते हैं, किस तरह से स्टूडेंट्स आपको ज्वाइन करते हैं? लेट मी ऑनेस्ट विद यू, मैं तो झारखंड में हूँ अभी, लेकिन ऑलमोस्ट 2 साल से, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बोल सकता हूँ मेरे जो स्टूडेंट्स के अभी काउंट्स हैं उसमें जस्ट 5% ही हम लोग झारखंड और बिहार में कवर किए हुए हैं। 95% स्टूडेंट्स जो हैं वो थ्रू आउट वर्ल्ड हैं हमारे। सो वी आर डेफिनेटली लाइक आई हैव स्पेंड अ लॉट ऑफ टाइम इन पुणे, सो वहाँ से मेरे बहुत सारे, क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट अब 18 साल मैंने पुणे में बिताया है, और वहाँ पर तो लोग मुझे जानते हैं, बहुत सारे कंपनी से मैंने काम किया है, तो प्रोफेशनल्स वहाँ से मुझे अप्रोच करते हैं। तो अभी हम लोग ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों सेशंस कर रहे हैं, मेजरली ऑनलाइन हम लोग कर रहे हैं। हमारे स्टूडेंट्स यूके से भी हैं, यूएस से भी हैं, दुबई से भी हैं, कतर से भी हैं हमारे स्टूडेंट्स, जिनको हम लोग बेसिकली ऑनलाइन सेशंस के थ्रू हम लोग पढ़ाते हैं। देन अगर कोई कंपनीज हैं जो कि हम लोग को अप्रोच करती हैं, लाइक स्टार्टअप्स हो या फिर ऑलमोस्ट सारे इंडिया के एमएनसीज में हम लोग पढ़ा रहे हैं बेसिकली। अपार्ट फ्रॉम दैट, जैसे मैंने आपको बताया, हम लोग यूनिवर्सिटीज़ पे अप्रोच कर रहे हैं, तो कोविड अभी जैसे थोड़ा सा रिलीज हुआ है चीज़ें और लोग ऑफिस आना शुरू कर दिए, तो मैं थोड़ा ट्रैवलिंग करना भी शुरू कर दिया हूँ। लोगों का डिमांड है कि भाई आप सिटीज़ में आओ। मैं रिसेंटली फिजिकल सेशंस में, तो रिसेंटली मैं नागपुर में था, उसके अलावा मैं अभी झारखंड में रांची में कुछ सेशंस ले रहा हूँ अभी फिलहाल। तो डेफिनेटली हम लोग थोड़ा और ऑफलाइन सेशंस पे जाना चाहते हैं और लोग से इंटरेक्शन करना चाहते हैं, बट डेफिनेटली हमारा ये कंटिन्यूस बेसिस पर ऑनलाइन सेशन तो चलता ही है। द बेस्ट यू नो थिंग अबाउट द ऑनलाइन सेशन, लेट मी टेल यू, हम लोग लाइव सेशंस लेते हैं, नंबर वन। नंबर टू, जितने सेशंस हम लोग लेते हैं लाइव सेशंस, वो सब हम लोग रिकॉर्ड करते हैं और रिकॉर्डिंग्स हम लोग अपने स्टूडेंट्स का शेयर करते हैं, एंड दैट इज गोइंग टू बी डाउनलोडेबल रिकॉर्डिंग, मीन्स आप डाउनलोड कर सकते हो वो रिकॉर्डिंग्स और लाइफ टाइम अपने साथ रख सकते हो। द सेकेंड थिंग, थर्ड थिंग इज दैट अगर आप डाउनलोड नहीं भी करना चाहते हो, तो आपको उस पर्टिकुलर आप बोल सकते हो एक पोर्टल हम लोग देते हैं, शेयर पॉइंट हम लोग देते हैं, तो आपको लाइफ टाइम एक्सेस रहता है। तो आप कभी भी अपने रेगुलर सेशंस, बेसिकली रिकॉर्डिंग सेशंस देख सकते हो, दैट्स अ वन पार्ट। और लाइव सेशंस होता है तो आप अपने बेसिकली जो क्वेरीज होते हैं आप लाइव सेशन में पूछ सकते हो। सो इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ दिस, एंड हाइब्रिड मोड में हम लोग जा रहे हैं। रीराइटिंग पैन इंडिया, नहीं सिर्फ पैन इंडिया ही नहीं, हम ग्लोबली काम कर रहे हैं, फिजिकल ऑनलाइन सारे सेशंस अवेलेबल है। सो गाइस गो फॉर इट, आई एम टेलिंग यू ये वर्थ रहेगा, प्लीज ज्वाइन करिए। बाकी फ्यूज एकेडमी के लिए हम जानते हैं कि उनका नेक्स्ट 5 साल का क्या विजन है, आप क्या प्लान्स कर रहे हैं, इज देयर एनी लाइक आपके फ्यूचर प्लान्स क्या है? डेफिनेटली देखिए, फ्यूचर प्लान जो है वो हम लोग हर ऑलमोस्ट इंडिया के हर सिटी में अपना सेंटर ओपन करना चाहते हैं।
That's what. And definitely हम लोग फ्रेंचाइजी मोड में नहीं जा रहे हैं because we wanted to keep our brands, you know, brand name with us as of now, like अपने साथ ही रखना चाहते हैं, अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं. हमारा जो प्लान है बेसिकली थोड़ा सा अलग है. वी आर नॉट गोइंग फॉर लाइक यू नो काइंड ऑफ ट्रेडिशनल कंप्यूटर इंस्टीट्यूट्स. हम लोग छोटे छोटे सेंटर्स ओपन करना चाहते हैं और हमारे सेंट्रलाइज्ड ट्रेनर्स हैं जो कि टीम हमारी बढ़ रही है और हम लोग बहुत सारे एकेडमिक बैकग्राउंड के लोगों को भी हम लोग ले रहे हैं जिनको हम लोग इंडस्ट्री एक्सपोजर दे रहे हैं और फिर हम लोग अपने टीम में लेके आ रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास PhD किए हुए लोग हैं अभी फिलहाल, MCA किए हुए लोग हैं जिनको शायद एकेडमिकली दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग. दे नो एग्जैक्टली लाइक यू नो हाउ टेक्नोलॉजी बेसिकली यू नो एक्सप्लेन. हाउएवर दे मे नॉट हैव द इंडस्ट्री एक्सपीरियंस. तो हम लोग उनको थोड़ा सा कंसल्टिंग के थ्रू इंडस्ट्री एक्सपीरियंस भी दे रहे हैं और उसके बाद हम लोग बेसिकली उनको डिप्लॉय कर रहे हैं अपने कमिंग बैचेस में. तो प्लान हमारा यही है कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा यू नो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स खोले जो कि बेसिकली आप बोल सकते हो कि मिनी इंस्टीट्यूट्स टाइप का कॉन्सेप्ट हमारा है जहाँ पर केवल 10 से 12 बेसिकली स्टूडेंट बैठ सकें एंड वी विल हैव प्रॉपर यू नो ऑनलाइन सेशंस एंड ऑफलाइन सेशंस बोथ. ऑल राइट डन. आई थिंक हमने पीयूष अकेडमी के बारे में ऑलमोस्ट वी हैव कवर्ड कि इसका कहाँ पर सेंटर्स हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन सेशन, हम क्या क्या टॉपिक्स कवर कर रहे हैं. आप जानते हैं कि स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस फेस करते हैं अपने स्टडीज के टाइम में, कॉलेज यूनिवर्सिटीज, तो आप उनको क्या ऐसे एडवाइस देना चाहेंगे कि दे कैन कीप इन माइंड और वो उसे फॉलो करें. देखिए जब मैं भी स्टूडेंट था हम लोग ने भी बहुत सारे चैलेंजेस फेस किए. अभी फिलहाल चीज़ें थोड़ी इजी हो गई हैं. मैं ये नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा इजी हो गई हैं, थोड़ी इजी हो गई हैं इन द कंपैरिजन व्हाट यूज टू बी हैपन 10 years ago. सो आज के डेट में सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है लोगों को ये मालूम है कि यू नो कौन कौन से सब्जेक्ट्स बेसिकली पढ़ने हैं. दैट इज वन ऑफ द थिंग. अवेयरनेस आ गया है लोगों में. बच्चे ये जानते हैं कि क्लाउड कंप्यूटिंग जो है मैं पढ़ूंगा तो मुझे जॉब मिल जाएगा, सीधी सी बात है. डेटा साइंस मैं पढ़ूंगी तो मुझे कम से कम जॉब मिल जाएगा अच्छे कंपनी में. बट द थिंग इज दैट डेटा साइंस में पढ़ना क्या है, द कोर पार्ट ऑफ द डेटा साइंस, बिकॉज डेटा साइंस हो गया या फिर क्लाउड कंप्यूटिंग हो गया. तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि जब आप क्लाउड कंप्यूटिंग या फिर डेटा साइंस के बारे में पढ़ते हो या ऑटोमेशन के बारे में पढ़ते हो तो जो कोर टेक्नोलॉजी है उसके बारे में जानने की कोशिश करो. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं क्लाउड कंप्यूटिंग मैंने बोला तो क्लाउड कंप्यूटिंग प्रोवाइड करने वाले वर्ल्ड में कौन कौन सी कंपनीज हैं. आप बोल सकते हो लाइक आज के डेट में लीडर 3 कंपनीज हैं. फॉर एग्जाम्पल माइक्रोसॉफ्ट है, अमेजोन है, गूगल है. तो आपको गूगल और माइक्रोसॉफ्ट के वेबसाइट पे जाना चाहिए और वहां पर चीजों को समझना चाहिए कि वो एक्चुअली किस लेवल पर वो लोग स्टार्ट कर सकते हैं वो चीजें पढ़ना. And trust me, like most of these companies are giving free of cost materials. वो लोग हो सकता है कि आपके doubts clear नहीं करें and for that we are there. हम लोग regular basis में बहुत सारे webinars वगैरह भी हम लोग conduct करते रहते हैं. हमसे कोई भी contact कर सकते हैं, हमारे sessions like join कर सकते हैं लोग. That's not a problem. But एटलीस्ट आपको ये मालूम होना चाहिए अगर आपको क्लाउड कंप्यूटिंग पढ़ना है तो वो पढ़ना क्या है. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड अगेन लोग ये भी बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि भाई जैसे कोई कंपनी है लाइक टेक्नोलॉजी कंपनी है, उन्होंने अपना सर्टिफिकेशन शुरू किया है. इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन होते हैं जिस पर हम लोग बहुत काम करते हैं बेसिकली. पढ़ना तो एक चीज है, आप जाके इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन अटेम्प्ट भी करो. जब तक आप इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन अटेम्प्ट नहीं करते हो आप मार्केट में आपकी वैल्यू उतनी नहीं होती है. दिस इज द फैक्ट ऑफ द मार्केट. आप कहीं भी जॉब के लिए जाओगे तो वो लोग पूछते हैं आपने कौन कौन से सर्टिफिकेशन किए हैं. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सेकेंड थिंग इज दैट जब आप मार्केट लाइक सर्टिफिकेशन के बारे में सोच रहे हो तो बहुत लोगों के दिमाग में ये भी रहता है जब जॉब लगेगी तब मैं इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन. तो ये एक मिथ है, प्लीज डोंट फॉलो दैट. आप
आपको आप अगर सेकेंड आप अगर इंजीनियरिंग कर रहे हो, आप थर्ड ईयर में हो, आपको सब्जेक्ट के बारे में मालूम है, सो गो फॉर दैट. Nowadays, like, you know, if you check in US and not or UK or maybe like India, maybe बच्चे 7-8 साल के जो बच्चे हैं, 9 साल के, 10 साल के बच्चे, हम लोगों ने उनको असेस किया है और वो लोग कर रहे हैं एक्चुअली. उन्होंने इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन क्लियर किया है, जो कि हम लोग कंसिडर करते थे आज से 10 साल पहले कि लोगों को जब 4-5 साल एक्सपीरियंस हो जाता है जॉब का, तब वो इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन लिए जाते हैं. तो अब वो चीजें चेंज हो रही हैं और ये चीजें फर्स्ट डे से चाहिए, क्योंकि दीज आर क्लाउड कंप्यूटिंग, डेटा साइंस, दीज आर नॉट टेक, दीज आर टेक्नोलॉजी विच आर एसेंशियल. आप इसके बगैर एक स्टेप भी आप आगे नहीं जा सकते हो. तो कंपनीज एक्सपेक्ट करती हैं कि आप कम से कम इतना रेडी होके आओ, तभी मैं मतलब आपको रिटेन करूं. डेफिनेटली आई थिंक ऐसे सबके लिए, सारे स्टूडेंट्स प्रोफेशनल के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एडवाइस है कि आप फ्रॉम द वेरी स्टार्ट ऑफ योर करियर आप बेसिक चीजें तो सीखें, एंड ये आपको भी बेनिफिट करेगा आपके करियर में, आपके जॉब में. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच श्रीयुष फॉर ज्वाइनिंग इन. And it was great having you with us to understand your journey and how you started Piyush Academy. Thank you so much, Hitul.